ओडिशा को माड़ी आसुची गभीर अवपात। आज सकाळे काकीनाडा निकट में आंध्र उपकूल करिछि अतिक्रम। नमस्कार फ्रेंड्स, ओडिया टेक टिप्स चैनल को आपको स्वागत करुच्ची। आम चैनल यही सब वीडियो देखापी आम चैनल ओडिया टेक टिप्स को सब्सक्राइब करूँ। वीडियो जब भल लगे लाइक और शेयर करूँ। बंगोपसागर में डिप्रेशन नेला डीप डिप्रेशन एबे आंध्र आड़ को मुहाऊँची। घंटा प्रति 6 किलोमीटर बेगर बढ़ुची गभीर अवपात। विशाखापाटना ठारू दक्षिण दक्षिण पूर्व दिगरे केन्द्रीभूत रही धीरे धीरे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवो। आसंता काली सकाळ सुधा नरसापुर और विशाखापाटना मझिरे काकीनाडा निकट में आंध्र उपकूल अतिक्रम करिवो डीप डिप्रेशन। यार प्रभाव में घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। आज यह दुर्बल हो डिप्रेशन और पर वेल मार्क्ड लो प्रेशर रे परिणत हेबो। डीप डिप्रेशन प्रभाव में दक्षिण ओडिशा रे आरंभ होईची वर्षा। किछि अंचल में झिपझिप बर्षुची। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आसंता काली सकाळ जाए 5टी जिला मालकानगिरी, रायगड़ा, कोरापुट, गजपति और गंजाम को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि। एसबु जिलार किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। सेहीपरि नवरंगपुर, कंधमाल, पुरी और खोर्धा को दिया जाइछि येलो वार्निंग। आज और 14 तारिख पर मालकानगिरी, रायगड़ा, कोरापुट, नवरंगपुर, गजपति, गंजाम, पुरी और जगतसिंहपुर को येलो सतर्कता जारी होइछि। दक्षिण ओडिशा उपकूल में 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा संभावना रही। आसंता काली जाए समुद्र अशांत रहिबो। एथिपाई समुद्र भीतर को न जिबा लागि मत्स्यजीवी को सतर्क सूचना जारी करा जायछि। ओडिशा रे ऑरेंज और येलो वार्निंग जारी होइतिबा जिलार जिलापाल मानक सतर्क रहिबा पई कहिसेंति स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर। तो फ्रेंड्स, आपण मानक वीडियोटी केमिति लागिला कमेंट बॉक्स में कमेंट करंतु। वीडियोटी जदि भल लागे लाइक और शेयर करूँ। आम चैनल ओडिया टेक टिप्स को जमी भी सब्सक्राइब करूँ। ये कही मु रही। नमस्कार।